टाइम रह जा तो घर ना दिख रख जा सीनार मरी हैं अब तो होगी तो जब ना दिख रही की बदनामी होगी। नो बता तू रिश्तेदार तू किसानी लोगों से आयो छोटो में जान रहा मैं कौन मन सही बता देना मन छोटो वाड़ो तेरे देवर मैंने डुबकली का ये भी देवर बताया ये भी देवर बता पकड़ो फटे नहीं मैं भजन माते तू बता दे कहा नाम सही बता दे वन की नसीर जब उनके जा रहा हूँ मैं